अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है पल्मानॉल सिरप, यानी कि आज हम बात करेंगे कि पल्मानॉल सिरप क्या है और इसके क्या क्या इस्तेमाल हो सकते हैं, और लास्ट में हम इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। पल्मानॉल सिरप ये एक एंटी हिस्टामिन प्लस एंटी वायरल ड्रग है और इसमें जो फॉर्मूला यूज हुआ है उसका नाम है क्लोरफेनेरामाइन, और इसके अलावा इसमें एफेड्रिन यूज हुआ है, और इसके अलावा इसमें पोटाशियम साल्ट यूज हुआ है, और इसके अलावा इसमें अमोनियम क्लोराइड यूज हुआ है, और इसके अलावा इसमें मेंथोल यूज हुआ है, और इसके अलावा इसमें पोटाशियम बाइकार्बोनेट यूज हुआ है, और इसके अलावा इसमें सल्फोनेट यूज हुआ है। टोटल 10 फॉर्मूले हैं जो पल्मानॉल सिरप में यूज हुए हैं। और ये जो पल्मानॉल सिरप है ये 100 ml और 120 ml और इसके अलावा 450 ml में आता है, और इसको बनाने वाली कंपनी का नाम है CCL कंसोलिडेटेड केमिकल लेबोरेटरीज। ये था पल्मानॉल सिरप का इंट्रोडक्शन। अब हम इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं कि वो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें आप पल्मानॉल सिरप का यूज कर सकते हैं। पल्मानॉल सिरप को आप रैशेस में यूज कर सकते हैं। अगर किसी शख्स के स्किन के ऊपर रैशेस हैं या फिर उसमें धब्बे बने हैं तो फिर आप पल्मानॉल सिरप का यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपके स्किन के ऊपर इचिंग है, मतलब कि आपके स्किन के ऊपर खुजली होती है या फिर आपके स्किन के ऊपर कोई खारिश होती है, तो फिर भी आप पल्मानॉल सिरप का यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा पल्मानॉल सिरप को आप स्नीजिंग में यूज कर सकते हैं, मतलब कि अगर किसी शख्स को बहुत ज्यादा छींके आ रही हैं तो फिर भी आप पल्मानॉल सिरप का यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इसको रनी नोज में भी यूज कर सकते हैं, मतलब कि अगर आपकी नोज में से पानी बह रहा है या फिर आपको कॉमन कोल्ड या फिर फ्लू है, मतलब कि अगर किसी शख्स को नजला जुकाम है तो फिर भी आप पल्मानॉल सिरप का यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इसको वाटरी आई में भी यूज कर सकते हैं। अगर किसी शख्स की आंखों में पानी बह रहा है तो फिर भी आप पल्मानॉल सिरप का यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा पल्मानॉल सिरप का एक अहम यूज ये है कि आप इसको खांसी की सूरत में यूज कर सकते हैं। अगर किसी शख्स को खुशक खांसी है या फिर किसी शख्स को बलगम वाली खांसी है या फिर किसी शख्स की सांस की नाली में कोई तंगी है तो फिर भी आप पल्मानॉल सिरप का यूज कर सकते हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो पल्मानॉल सिरप ये एक खांसी का सिरप है जिसको आप खुशक खांसी, बलगम वाली खांसी और इसके अलावा अगर किसी शख्स के सांस की नाली में कोई तंगी है तो इन तमाम कंडीशंस में आप पल्मानॉल सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा पल्मानॉल सिरप ये एक ऐसा सिरप है कि जिसे नॉर्मली आप प्रेगनेंसी में भी यूज कर सकते हैं, मतलब अगर कोई खातून प्रेग्नेंट है तो फिर भी वो इस सिरप का यूज कर सकती है। सो यही थे पल्मानॉल सिरप के यूजेस। अब हम इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करते हैं कि अगर आप पल्मानॉल सिरप का यूज करते हैं तो आपको क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। पल्मानॉल सिरप को यूज करने से आपको नोजिया या फिर वोमिटिंग हो सकती है, और इसके अलावा आपके पेट में दर्द हो सकती है, और इसके अलावा आपको डिजीनेस हो सकता है, मतलब कि आपको थोड़ी बहुत नींद आ सकती है, और इसके अलावा आपको हेल्यूसिनेशन हो सकता है, मतलब कि आपको भूल चूक हो सकती है, और इसके अलावा आपके मैदे में जलन हो सकती है, और इसके अलावा आपको डायरिया हो सकता है, और इसके अलावा आपको हाइपोटेंशन हो सकती है, मतलब कि आपका ब्लड प्रेशर लो हो सकता है, और इसके अलावा आपको डिहाइड्रेशन हो सकती है, मतलब कि आपकी बॉडी में पानी की कमी हो सकती है, और इसके अलावा आपका जो मुंह है वो भी खुश्क हो सकता है। सो यही थे पल्मानॉल सिरप के यूजेस एंड साइड इफेक्ट्स। आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।